दोस्तों भाई ये देखो फार्म ट्रैक 47 ट्रैक्टर है जो कि भाई ये डिजाइन किया है कुबोटा एस्कॉर्ट ग्रुप, जो कुबोटा के शेयर वगैरह खरीदे हैं ना आपसरी में, जो भी इनका भाई तालमेल हुआ है, ठीक है, उसके अंदर इसमें भाई बड़े बड़े बदलाव कर दिए। एक तो भाई इसके जो कुबोटा के अंदर जो हिस्सा आता था ना भाई 4x4 का, वो हिस्सा यूज किया है भाई, ठीक है, आइलो मीडियम कर दिया, प्लेट पायदान कर दिया, आइलो मीडियम की बैजिंग आपको यहाँ पे मिलेगी, प्लेट पायदान, और भाई सबसे तगड़ा सुधार किया है यहाँ पे इन गैरों के अंदर, ऐसे लगते हैं भाई छोटा बच्चा भी लगा सकता है इन गैरों को। और भाई इसकी जो क्लच है ना, क्लच इतनी स्मूथ कर दी भाई, ये देखो भाई बिल्कुल स्मूथ कर दी, यानी कि उंगली से दबा सकते हो आप, ठीक है। बाकी भाई इसका फुल रिव्यू अगर देखना चाहते हो तो हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पे आप जाके देख सकते हो भाई। धन्यवाद।